हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके से मार्केट जैसे डोनट्स। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे मैंने डोनट्स बनाए हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें लेना है आधी कप दूध और साथ ही एक्टिव ड्राई ईस्ट। तो आप कोई सा भी ईस्ट का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक्टिव ड्राई ईस्ट लिया है। इसे हम इसमें ऐड कर देंगे 1.5 चम्मच। ज़्यादा मत ऐड कीजिएगा। और इसके बाद इसे ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम 5 मिनट तक छोड़ देंगे फर्मेंट होने के लिए। और जो आप दूध का यूज करेंगे वो आप हल्का गुनगुना दूध का यूज कीजिएगा। ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, मीडियम। और ये देखिए 5 मिनट बाद अच्छे तरीके से जो हमारा ईस्ट है वो फर्मेंट हो चुका है। तो इसके बाद हम ले लेंगे मैदा। यहाँ पे मैंने मैदा 1.5 कटोरी लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे चीनी। जितना मीठा पसंद होगा उस हिसाब से आप ऐड कीजिएगा। फिर हम ऐड करेंगे 2 चम्मच रिफाइन ऑयल। और इसके बाद हमने जो रिफाइन ऑयल और चीनी ऐड किया है उसे हम सबसे पहले मिक्स कर देते हैं। और ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। इसके बाद जो हमने ईस्ट फर्मेंट करके रखा था ना, उसे हम ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिएगा। और ये देखिए इस तरीके से हम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है रिफाइन ऑयल। ज़्यादा नहीं लगाएंगे, 1 चम्मच ही जो हमने डो गूंद के रेडी किया उस पर लगाएंगे। और इसे हम 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से जो हमारा मैदा है वो कितना सॉफ्ट हो गया है। अच्छे से गूनेंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगा तो आप इसमें 2 से 3 चम्मच रिफाइन ऑयल भी ऐड कर दीजिएगा। और अच्छे तरीके से इसे हम मसल लेते हैं। इसके बाद ये देखिए अच्छे तरीके से यहाँ पे मैंने इसे गूंद लिया है। इसके बाद इसका हम बना लेंगे एक लोई, बिल्कुल इस तरीके से। और इस पर हम लगा देंगे मैदा। और मैदा लगाने के बाद इसे हम बेल लेंगे। और इसे हम ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, हल्का मोटा ही रहेगा। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से, ज़्यादा पतला भी नहीं है और ना ही ज़्यादा मोटा है, बिल्कुल मीडियम है। इसके बाद इस तरीके से आप कोई सा भी ग्लास ले लीजिए और इस तरीके से कट कर दीजिए। तो बिल्कुल आसान तरीके से ये देखिए यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। इसके बाद आप कोई सा भी एक ढक्कन ले लीजिए और इस तरीके से आप बीच में कट कर लीजिएगा। तो बिल्कुल आसान तरीके से जो हमारा डोनट का शेप है वो रेडी हो जाएगा। तो इसी तरीके से हम सभी डोनट्स को बना के रेडी कर लेंगे। और ये देखिए इसके बाद यहाँ पे मैंने रख दिया रिफाइन ऑयल गर्म होने के लिए। अच्छे तरीके से जब हमारा रिफाइन ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसके बाद आप गैस के फ्लेम को लो कर दीजिएगा। और एक एक करके आप सभी डोनट्स को इस तरीके से फ्राई कर लीजिएगा। देखिए दोनों तरफ से अच्छे तरीके से सिक गया है, कलर काफ़ी अच्छा आ गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम सभी डोनट्स को फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने सभी डोनट्स को अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है चॉकलेट, जिसे मैंने मेल्ट कर लिया है। आप उसके जगह पे बिस्किट का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे तरीके से जो हमारा डोनट्स है वो रेडी हुआ है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है स्प्रिंकल्स। तो ये देखिए इस तरीके से एक डोनट लेंगे और इसे चॉकलेट में हम डिप करेंगे। इसके बाद इसे हम निकाल लेते हैं। और जो हमने स्प्रिंकल्स लिया है उसे हम ऊपर से इसके ऊपर अच्छे तरीके से लगा देंगे। तो बिल्कुल आसान तरीके से जो हमारा डोनट है वो रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप भी बना सकते हैं। तो इसी तरीके से सभी डोनट्स को हम रेडी कर लेते हैं। और अगर आपके पास स्प्रिंकल ना हो तो इस तरीके से कोई सा भी आप एक बिस्किट ले लीजिए। इस तरीके से आप उसे तोड़ के और जो डोनट्स है उसके ऊपर आप लगा दीजिए, तो ये भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा जो डोनट्स है वो रेडी हो गया है। और ये देखिए अंदर से भी कितना सॉफ्ट बना है। तो ऐसी और रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही कमेंट कीजिएगा। और आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।